नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनुभा कपिल और क्रेजी कुकिंग विद अनुभा में आप सबका बहुत बड़ा स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर करने जा रही हूं वो है पुडिंग की रेसिपी। यह है चॉकलेट पुडिंग की रेसिपी। इसमें व्हाइट चॉकलेट और डार्क चॉकलेट दोनों हम यूज करेंगे और यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत इंस्टेंट है, नो बेक रेसिपी है। इसमें बेकिंग की जरूरत नहीं है, माइक्रोवेव की जरूरत नहीं है, बस सिर्फ हल्की सी कुकिंग करेंगे। बहुत इंस्टेंट रेसिपी है। और जैसे कि अब न्यू ईयर भी आने वाला है, क्रिसमस भी आने वाला है, वैसे तो ना इस रेसिपी के लिए किसी ओकेजन की जरूरत ही नहीं है, कभी भी बनाएं और कभी भी इंजॉय करें। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको इंट्रोड्यूस करती हूँ इसके इंग्रेडिएंट्स से। ये देखिए इसके इंग्रेडिएंट्स इस तरह से, कितने कम इंग्रेडिएंट्स हैं। इसके लिए लिया है मैंने आधा लीटर दूध। ये फुल फैट दूध है। वैसे आप चाहे पैकेट वाला दूध ले लें चाहे घर वाला, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और साथ में ये है 4 चम्मच लगभग ये है व्हाइट चॉकलेट। मैंने व्हाइट कंपाउंड चॉकलेट को शेड कर लिया या कुछ तोड़ भी लिया, किसी तरह से भी ले लीजिए, चाहे चॉप कर लीजिए चाहे शेड कर लीजिए। ये है 4 चम्मच ही हमारी डार्क चॉकलेट ले लें या मिल्क चॉकलेट, जैसे आपको अच्छा लगे। ये है 4 चम्मच हमारा कस्टर्ड पाउडर। ये आप वनीला फ्लेवर भी ले सकते हैं और सिंपल भी ले सकते हैं या फिर इसकी जगह कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। और ये 4 चम्मच ही हमारी है चीनी। बस ये इंग्रेडिएंट्स हैं, इनके साथ हम बनाएंगे अपनी डिलीशियस सी पुडिंग। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम क्या करते हैं, ये थोड़ा सा जो हमने आधा लीटर दूध लिया था, इसके अलावा लगभग ये 4-5 चम्मच आधा गिलास के करीब ये दूध है ठंडा सिंपल दूध। इसमें हम ये कॉर्नफ्लोर को मिला लेंगे। कॉर्नफ्लोर को या तो फिर कस्टर्ड को, वैसे मैंने कस्टर्ड लिया है, कॉर्नफ्लोर या कस्टर्ड जो भी कुछ लें, उसको हम हमेशा ठंडे दूध में ही मिक्स करना चाहिए। कभी भी उसे गर्म पानी में या गर्म दूध में नहीं मिक्स करना चाहिए, वरना उसमें लम्प्स पड़ जाते हैं। ये थोड़ा थोड़ा करके हम इसको मिक्स कर लेते हैं अपने कस्टर्ड पाउडर को। ये देखिए इसको हमने मिक्स कर लिया और अभी हम इसको साइड में रख देंगे और अपना आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। अब हम इस दूध को उबलने के लिए रख देते हैं गैस स्टोव पर और इसमें एक अच्छा सा उबाल आने की वेट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दूध में उबाल आ गया है। अब इसमें डाल देंगे चीनी। यदि आप तेज चीनी, ज्यादा चीनी पसंद करते हैं तो थोड़ी ज्यादा भी डाल सकते हैं। और इसको किया हमने मिक्स। और अब हम क्या करेंगे, जो हमने कॉर्नफ्लोर, ये कस्टर्ड पाउडर जो मिक्स किया था, इसको इसमें ऐड कर देंगे धीरे धीरे। इसमें मिक्स किया, थोड़ा सा जो बचा है इसको डाल देते हैं ऐसे ही। ये देखिए, और अब इसको थोड़ा थिक होने देंगे। इसको अच्छे से उबाल आने देंगे। अब हम इसको थिक होने की वेट करते हैं। गैस स्टोव थोड़ा सा हमने मीडियम कर दिया है फ्लेम, और इस बस सीधे आने ना, ये लगे ना, पैन से ना लगे, और इसको बस मीडियम करना है। मीडियम फ्लेम पर इसको पका लेना है। अब ये थिक हो गया। गैस स्टोव मैंने ऑफ कर दिया। आपको दिखाती हूँ इसकी कंसिस्टेंसी। देखिए काफी थिक हो गया है। अब इसको गैस स्टोव से उतार लेते हैं। अब देखिए अब हम क्या करेंगे, इसे 2 बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे, आधा आधा, आधा एक बाउल में और आधा दूसरे बाउल में। ये देखिए, अब हम क्या करते हैं, जो व्हाइट चॉकलेट ली थी और ये ब्राउन चॉकलेट ली थी, इनको मिक्स कर लेंगे। एक को इसमें और दूसरे को दूसरे बाउल में। पहले इसको मिक्स कर लेते हैं और इसे मिलाते हैं ये अपनी डार्क चॉकलेट या तो फिर मिल्क चॉकलेट। यदि आपको ये ना मिले कंपाउंड चॉकलेट तो आप ऐसा भी कर सकते हैं, जो ये नॉर्मल कैडबरी की डेयरी मिल्क चॉकलेट होती है, उसको भी पीसेस करके इसमें मिक्स कर सकते हैं। अब हम इनको पोर कर लेंगे अपनी किसी बाउल में या किसी भी अच्छे से यूटेंसिल में। ये डाला और ये चॉकलेट वाले भी डाल देते हैं। ये अपनी किसी भी यूटेंसिल में हम डाल सकते हैं, किसी बाउल में भी डाल सकते हैं इसको। देखिए फ्रेंड्स, मैंने कुछ इसमें कर ली है अपनी पुडिंग, कुछ 2 बाउल्स में कर लिए। अब क्या करेंगे, इनको हम गार्निश करेंगे बाद में, सर्व करेंगे बाद में। पहले इसको हम रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं, फ्रिज में रख देते हैं लगभग आधा घंटे के लिए सेट होने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, ये हमने रेफ्रिजरेटर में रखे लगभग आधा घंटे के लिए और ये बिल्कुल सेट हो गए। अब हम इनको क्या करते हैं, थोड़ा सा डेकोरेट कर देते हैं ना, थोड़ा सा अच्छा सा दिखाते हैं। और उसके लिए मैंने लिए थोड़े से पर्ल्स, ये डाइजेस्टिव पर्ल्स हैं,
ये देखिए, इनको मैं थोड़ा सा गोल्डन पर्ल्स ले रही हूँ, इनको इस पे स्प्रिंकल कर रही हूँ मैं। वाओ, दिस इज लुकिंग वेरी डिलिशियस एंड वेरी ब्यूटीफुल, इजंट इट। और ये थोड़े से डालती हूँ मैं सिल्वर। ये एडिबल पर्ल्स हैं, इसको हम डालकर अपने हिसाब से ऐसे डाल लेते हैं। वाओ, ओके। और डालते हैं थोड़े से ये स्प्रिंकलर्स इस पर। ये ना चॉकलेट है इसके अंदर, फ्लेवर बहुत अच्छा है चॉकलेट का इसके अंदर, और दिख भी नहीं रही है चॉकलेट ये हमारी इसके अंदर से वैसे। और ये बहुत अच्छी बनी है। आपने किसी फेस्टिवल में बनाइए, बच्चों की पार्टी को बनाइए, बच्चे बहुत पसंद करेंगे इसको। इसको आप ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिए। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी ये झटपट सी नो बेकिंग नो माइक्रोवेव पुडिंग तैयार है। ये बहुत डिलीशियस है, बहुत इंस्टेंट है। जैसे आपने देखा, ये 10 मिनट में भी तैयार हो गई। 10 मिनट भी नहीं लगे, शायद इसको 7-8 मिनट में ये तैयार हो गई। और इसको आप बनाइए, ट्राई कीजिए। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज इसको लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स से, और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग मी।